हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल स्मार्ट जोन फॉर स्मार्ट आंसर। सो गाइस, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट के प्रोसेस के बारे में। आपकी जो जूनियर असिस्टेंट की जो टाइपिंग टेस्ट होने वाली है वो कैसे होने वाली है। उसके बाद बात करेंगे फ़ॉन्ट के बारे में, फिर बात कर लेंगे हम लोग टाइपिंग कब होगी, और साथ ही बात करेंगे मिनिमम मार्क्स कितना चाहिए टाइपिंग टेस्ट के लिए। ठीक है, तो वीडियो बहुत ही अच्छी होने वाली है। वीडियो को अभी से लाइक कर देना, ज़्यादा से शेयर करना अपने दोस्तों में, और चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर से कर देना बहुत सारे वीडियोज़ के लिए। चलिए गाइस, आज की वीडियो शुरू करते हैं। सो गाइस, अगर बात करें यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट प्रोसेस की, तो जो आपकी टाइपिंग होने वाली है वो हिंदी और इंग्लिश में होने वाली है। यानी कि अगर आपने इंग्लिश सेलेक्ट किया है तो आपकी टाइपिंग इंग्लिश में होगी, ऑप्शन वहाँ पर दिया हुआ था। अगर आपने हिंदी सेलेक्ट किया है तो आपकी टाइपिंग हिंदी में होगी। ठीक है, मेरे अकॉर्डिंग मोस्टली जो लोग इंग्लिश में सेलेक्ट किए होंगे, बिकॉज जो हिंदी टाइपिंग है वो थोड़ी सी टफ है एज़ कम्पेयर टू इंग्लिश। तो यहाँ पर बहुत सारे लोगों ने इंग्लिश सेलेक्ट किया होगा। जिन लोगों को हिंदी टाइपिंग आती है वो हिंदी भी सेलेक्ट किए होंगे। तो अगर फ़ॉन्ट की बात की जाए तो इंग्लिश में फ़ॉन्ट की नीड नहीं है। तो अगर हिंदी की बात की जाए तो जो पहले सबसे पहले हम लोग इंग्लिश की बात करते हैं। ठीक है, तो इंग्लिश की जो टाइपिंग है वो यहाँ पर आपकी 10 मिनट्स की होने वाली है। ठीक है, 10 मिनट्स की आपकी यहाँ पे टाइपिंग रहेगी, और उसकी जो स्पीड चाहिए वो 35 वर्ड पर मिनट आपको यहाँ पर स्पीड चाहिए। ठीक है, इतना स्पीड होगा तभी आप क्वालिफाई कर पाओगे। अगर एक्यूरेसी की बात करें तो अगर आप 90+ एक्यूरेसी रखते हो तो अच्छी खासी एक्यूरेसी मानी जाती है आपकी। वहीं अगर हिंदी की बात कर लें गाइस, तो हिंदी की जो टाइपिंग है उसमें यहाँ पर फ़ॉन्ट रिक्वायर्ड है। तो यहाँ पर अभी फ़ॉन्ट के बारे में कुछ बोला नहीं गया है। ठीक है, यहाँ पर मेंशन नहीं किया गया था। तो आप दोनों में से किसी फ़ॉन्ट में टाइपिंग कर सकते हो जो भी आपकी आती है। उसके बाद एडमिट कार्ड जब आपका आएगा तो उस पर क्लियर यहाँ पर लिखा जाएगा। ठीक है, उसके बाद अगर यहाँ पर बात करें कि आपकी टाइपिंग टेस्ट कब तक होने वाली है, सो अगर हिंदी के बारे में थोड़ा सा और बात कर लें यहाँ पर कि कैसे होगी टाइपिंग टेस्ट, तो यहाँ आपको 10 मिनट्स दिया जाएगा, जैसे कि आपको इंग्लिश में दिया गया है। यहाँ पर भी आपको 10 मिनट्स दिया जाएगा। उसके बाद अगर बात करें यहाँ पर स्पीड की, तो आपकी जो स्पीड रहने वाली है हिंदी टाइपिंग की वो वाला है 30 वर्ड्स पर मिनट। ठीक है, 30 वर्ड्स पर मिनट यहाँ पर आपकी टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए। तो यहाँ पर हिंदी की टाइपिंग स्पीड थोड़ी सी कम रखी गई है, बिकॉज ये थोड़ा सा टफ है टाइपिंग। तो अगर यहाँ पर बात करें कि आपकी टाइपिंग टेस्ट कब तक होने के चांसेस है, मिनिमम मार्क्स कितना चाहिए यहाँ पर क्वालिफाई करने के लिए, बहुत सारे लोगों का सवाल होता है सर मैं टाइपिंग टेस्ट करूँ या ना, टाइपिंग में प्रैक्टिस करूँ या ना करूँ। तो मैं आपको बताऊँगा इसकी जो जिनके भी यहाँ पर एटलीस्ट 50% भी चांस है, तो मेरे अकॉर्डिंग आपको टाइपिंग करना चाहिए। ठीक है, क्योंकि कट ऑफ इस बार कम जाने के चांसेस हैं। देखते हैं जो ऑफिशियल आपका कट ऑफ आएगा उसमें बहुत सारा कुछ क्लियर हो जाएगा आपका जैसे भी हो। तो कट ऑफ इस बार कम जाने के चांसेस, इसीलिए जिसके भी 50% भी चांसेस अगर हैं कि आप क्वालिफाई कर जाओगे एग्ज़ाम को, तो प्लीज़ टाइपिंग अपना स्टार्ट कर रखें और टाइपिंग टेस्ट जो होने वाला है उसके लिए प्रैक्टिस करें। तो अगर बात करें टाइपिंग टेस्ट कब तक होगी, तो रिज़ल्ट आने के बाद आपको अप्रॉक्सीमेटली 1 मंथ का टाइम तो दिया ही जाएगा। 1 मंथ आप मान के चल सकते हो कि आपको यहाँ पर टाइम मिल जाएगा, इससे ज़्यादा कहीं मिलता है। तो यहाँ पर रिज़ल्ट डेट की बात कर ले तो रिज़ल्ट मैक्सिमम आपका फैम में यहाँ पर रिज़ल्ट आ जाएगा। ओके, तो मैक्सिमम अगर आपका फैम में रिज़ल्ट आता है तो आप मान के चल सकते हो कि मार्च की यहाँ पर लास्ट में, नहीं तो आप मान के चल सकते हो अप्रैल में आपका यहाँ पर टाइपिंग कंडक्ट करा लिया जाएगा। ठीक है, टाइपिंग टेस्ट आपका यहाँ पर अप्रैल में स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद अगर बात करें मिनिमम मार्क्स की कितना चाहिए यहाँ पर क्वालिफाइंग करने के लिए, तो आप जाकर मेरे वीडियोस देख सकते हो। ठीक है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे दिया है, तो उस वीडियो को जाकर आप देख लो कि यहाँ पर कितने मार्क्स चाहिए एटलीस्ट आपके टाइपिंग के लिए। ठीक है, कट ऑफ की भी एनालिसिस यहाँ पर की गई है, तो सारे वीडियोस का मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया, वहाँ पर जाकर आप देख सकते हो, मेरे चैनल पर भी जाकर देख सकते हो। सो गाइस, ये आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को अच्छी लगी हो। अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर देना इस वीडियो को जैसे, और शेयर कर देना अपने दोस्तों में, और चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना बहुत सारे जॉब अपडेट्स एंड बहुत सारे वीडियोज़ के लिए गाइस। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।